तो फ्रेंड्स हमने कंप्यूटर हार्डवेयर के अंदर मैंने सिखाया था पिछली वीडियो के अंदर कि ट्रैक बॉल टाइप का जो पुराना माउस होता है यहाँ पर वो किस तरह से काम करता था। आज भी हमारे कुछ पुराने कंप्यूटर के अंदर ट्रैक बॉल टाइप का पुरानी टेक्नोलॉजी यूज़ होती है यहाँ पर। तो आज हम सीखेंगे कि क्या होता है ट्रैक बॉल के अंदर यहाँ पर सिंगल क्लिक और डबल क्लिक, उस टाइम पर किस स्विच थी और किस तरह से काम होता था यहाँ पर ट्रैक बॉल टाइप के अंदर। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि किस तरह से होल्डिंग एंड मूविंग होता था यहाँ पर ट्रैक बॉल के अंदर। तो ट्रैक बॉल टाइप के माउस के अंदर हम यहाँ पर जब भी हमारा कोई कंप्यूटर जो था वो जब भी हमारा ट्रैक बॉल सिस्टम के अंदर काम करता था यहाँ पर, तो उसी तरह से यहाँ पर ट्रैक बॉल टाइप के माउस को, कीबोर्ड को और यहाँ पर ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम ने भी चेंजिंग होती गई यहाँ पर। तो विंडोज़ 95 को देखोगे तो यहाँ पर और भी उसके अंदर चेंजिंग है। आप यूनिक्स सिस्टम को देखोगे, जो यूनिक्स पुराने टाइम की सिस्टम थी वो भी आप देख सकते हो कि अलग अलग यहाँ पर। फिर उसके बाद यहाँ पर और भी विंडोज़ 2000 के अंदर आप देख सकते हो। तो जैसे जैसे यहाँ पर ट्रैक बॉल सिस्टम आई तो यहाँ पर क्लिकिंग, जब क्लिक करते थे हम, सिंगल क्लिकिंग होती थी, वो किस तरह से होती थी यहाँ पर। तो सिंगल क्लिक के अंदर आपको देख सकते हो कि जब हम सिंगल क्लिक करते थे तो उसके अंदर आपको कोई भी आपको आइटम, जैसे कि फोल्डर का आइटम से, यहाँ पर कोई भी हमारा सॉन्ग का आइटम से, तो यहाँ पर कोई फाइल का है, कोई भी हो, उसके ऊपर क्लिक करते हो यहाँ पर, तो इसके अंदर जब प्रेस होता है तो इसकी रिलीज होती है यहाँ पर प्राइमरी बटन के अंदर सिस्टम की सिग्नल होती है यहाँ पर। तो जब पॉइंटर हमारा कोई भी हम फोल्डर पर क्लिक करते हैं तो हम डबल क्लिक करते हैं, उसको ओपन करते हैं। लेकिन उस टाइम जब फर्स्ट टाइम जो यहाँ पर यूज होता था सिंगल क्लिकिंग के अंदर फाइल ओपन होती थी यहाँ पर। तो सिंगल क्लिकिंग जो यहाँ पर लेफ्ट साइड हमारा जो बटन होता है, आज हम डबल क्लिक करके कोई सी फाइल को ओपन करते थे। लेकिन पुराने टाइम के अंदर, पुरानी टेक्नोलॉजी के अंदर हम सिंगल क्लिकिंग के अंदर ही हम ओपन कर लेते थे फाइल को या फोल्डर को। तो टू क्लिक an item, point to the item on the screen on the press and release a primary button, usually the left button. Clicking is most often used to select, mark an item or open a menu. जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते थे तो कोई मेनू हो तो उस मेनू पर जैसे क्लिक करते तो वो मेनू भी ओपन हो जाता था। लेकिन ये दिस इज समटाइम्स कॉल्ड इज क्लिक और लेफ्ट क्लिक, मतलब सिंगल क्लिक थे उसको, तो यहाँ पर उसको लेफ्ट क्लिक भी कहता था यहाँ पर। उस पुराने टाइम के अंदर इस तरह का यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो ट्रैक बॉल का यहाँ पर काम होता था, उसका बोर्ड जो था इस तरह का था यहाँ पर। तो जो सिंगल क्लिकिंग होती थी वो इस बटन, लेफ्ट साइड के बटन के अंदर होती थी, और उस टाइम पर जैसे आप क्लिक करते तो यहाँ पर आप सिंगल क्लिक के अंदर आप ओपन करते थे। तो उस बाय डिफॉल्ट यहाँ पर जब भी हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम जो स्टार्ट हुई थी यहाँ पर, तो वो सिंगल क्लिक के ऊपर ही यहाँ पर काम हुई थी। यहाँ पर आप अभी भी यहाँ पर चेंजिंग कर सकते हो आप माउस सेटिंग्स के अंदर। तो माउस सेटिंग्स का मैंने वीडियो बनाकर रखा है कंट्रोल पैनल के अंदर, आप देख सकते हो वहाँ जाकर। तो मेरी प्लेलिस्ट के अंदर आपको कंट्रोल पैनल की सीरीज़ होगी, उस कंट्रोल पैनल की सीरीज़ के अंदर आपको माउस का यहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा, माउस सेटिंग्स के अंदर, के माउस के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स करनी है, किस तरह से हमारे माउस के हमारे जो एरो होते हैं यहाँ पर, जो पॉइंटर होते हैं वो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं यहाँ पर। तो बात करते हैं हम यहाँ पर सिंगल क्लिकिंग की। फिर जैसे जैसे यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स आई, क्योंकि जब क्लिक करते थे यहाँ पर फटाफट हमारा फाइल ओपन होता था, लेकिन यहाँ पर क्या प्रॉब्लम थी कि यूज़र को जल्दी यहाँ पर ख्याल नहीं आ रहा था कि ये उससे भी ज़्यादा फास्ट काम करता था यहाँ पर। तो यहाँ पर सिस्टम और बाय डिफ़ॉल्ट ऐड की गई डबल क्लिकिंग। तो जब डबल क्लिकिंग क्या होती है कि जब हम फर्स्ट जब क्लिक करते हैं तो उस पोजीशन पर आ जाता है। जब फोल्डर पर हम क्लिक करते हैं तो उस पोजीशन के ऊपर हमारा ब्लू लाइन का यहाँ पर आप आज भी आता है यहाँ पर ब्लू लाइन का, या तो फिर आप एक यहाँ पर लाइन बताता है यहाँ पर। फिर जब हम इसके ऊपर डबल क्लिक यहाँ पर जल्द से जल्द करते हैं यहाँ पर, तो फाइल ओपन होती है, तो फोल्डर ओपन हो जाता है, या तो फिर सॉफ्टवेयर भी ओपन होता है। लेकिन जब सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, आज भी सॉफ्टवेयर जो है सिंगल क्लिक या डबल क्लिक के अंदर ओपन हो जाते हैं यहाँ पर। तो
अगर आप देख सकते हो कि डबल क्लिकिंग की यहाँ पर हमारे डॉक्यूमेंट्स के अंदर तो फोल्डर और यहाँ पर मूवीज़ हो, यहाँ पर फाइल्स हो, तो आज हमारा बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग्स होता है विंडोज़ का यहाँ पर, तो वो डबल क्लिकिंग है। कोई भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम ले लो, डबल क्लिकिंग ही आपको यूज़ करना पड़ेगा, मतलब डबल बार आपको टैप करना पड़ेगा जल्द से जल्द। तो यहाँ पर डबल क्लिकिंग क्या होती है कि जब पॉइंट करते ही किसी भी आइटम के स्क्रीन के ऊपर, तो आपको ट्वाइस क्विकली आपको एंटर करना पड़ता है, ट्वाइस क्विकली आपको प्रेस करना पड़ता है, उस बटन को दबाना पड़ता है आपको। अब जब आप 2 बार क्लिक करते हो, ऊपर आप प्रेस करते हो, तो वो यहाँ पर उसका पार्ट जो होता है वो ओपन होता है फाइल का। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि उस क्लिकिंग के अंदर आप क्या होता है, डबल क्लिकिंग के अंदर आपका फाइल ओपन होता है। तो आप देख सकते हैं डबल क्लिकिंग एंड आइटम पॉइंट टू द आइटम ऑन द स्क्रीन एंड द क्लिक ट्वाइस क्विकली। तो जब भी आप कोई भी पॉइंट, माउस पॉइंट को आप ऊपर ले जाते हो स्क्रीन के थ्रू यहाँ पर, और उसके ऊपर क्लिक करते हो ट्वाइस बार, मतलब 2 बार आपको क्लिक आप उसके ऊपर क्लिक करते हो, तब उसके अंदर आपको जो स्पेसिस जहाँ पर जो आप किसी भी, मान लो कि अभी मैं कोई सॉफ्टवेयर की पोजीशन पर हूँ, लेकिन या तो फिर मैं किसी दूसरी फाइल की पोजीशन के ऊपर हूँ, तो मुझे जब सिंगल क्लिक करूँगा तो वो पोजीशन चेंज होकर वो फाइल के ऊपर पोजीशन पर आऊँगा, और जैसे डबल क्लिक करूँगा तो वहाँ पर आप उस फाइल को ओपन करोगे। ओके, तो ओपन हो जाएगी आपकी फाइल। तो यहाँ पर द 2 क्लिक आर स्पेसेस टू फार अपार्ट, दे माइट बी interpreted as 2 individual click rather than as 1 double click। तो उससे जो कहते हैं यहाँ पर इंडिविजुअल क्लिक rather than, मतलब और एक्स्ट्रा यहाँ पर क्लिक ऐड किया गया यहाँ पर डबल क्लिक। और यहाँ पर डबल क्लिक इज मोस्ट ऑफन यूज्ड टू ओपन आइटम्स ऑन योर डेस्कटॉप। तो अलग अलग आपके जो डेस्कटॉप के ऊपर जो आइटम्स वगैरह होते हैं वो डेस्कटॉप के अंदर आप ओपन कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यू कैन स्टार्ट प्रोग्राम और ओपन फोल्डर बाय डबल क्लिकिंग इट्स। तो यहाँ पर कहा गया है यहाँ पर कि जैसे ही आपको देख सकते हो कि कोई भी आप प्रोग्राम को ओपन कर सकते हो, ओपन फोल्डर कर सकते हो। ये चेंजिंग कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद आए, यहाँ पर विंडोज 2000 के बाद ही यहाँ पर आया। लेकिन फर्स्ट आप देख सकते हो सिंगल क्लिकिंग जो था वो आज भी आप सेट कर सकते हो, ऐसा नहीं कि डबल क्लिकिंग आपको नहीं रखना है, रख सकते हो, और निकालना तो निकाल भी सकते हो। ओके, तो हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे यहाँ पर किस तरह से ट्रैकबॉल हट गया टेक्नोलॉजी और नई टेक्नोलॉजी आई, जिससे हमारा जो और भी अच्छा यहाँ पर माउस बना और भी अच्छी तरह से हमें इजी काम मिला, तो वो भी हम देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये मेरे सोशल कॉमर्स एंड एंटरटेनमेंट चैनल है ये, और इस चैनल के अंदर आपको सब्सक्राइब कर क्लिक कीजिए, और यहाँ पर सब्सक्राइब पर क्लिक करने से आपका जीमेल आईडी के अंदर आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा जो भी मैं वीडियो अपलोड करता रहूँगा, और बेल आइकन पर क्लिक करने से आपको नोटिफिकेशन मिलेगा आपके अकाउंट के ऊपर। आपका जो यूट्यूब का जो सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो, जो भी आपका मोबाइल के अंदर आप यूट्यूब चला रहे हो, या तो फिर आपको ब्राउज़र वाइज आप यूट्यूब चला रहे हो, तो भी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। मैं तरह तरह की वीडियो यहाँ पर अपलोड करता रहता हूँ कि हर एक टाइम के अंदर आपको बताता रहेगा कि कौन कौन से आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। यहाँ पर प्लेलिस्ट है, तो प्लेलिस्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर मेरी सारी प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ये कंट्रोल पैनल की सीरीज़ की प्लेलिस्ट है, तो मैं कहूँगा कि ये सारी पार्ट वाइज है, तो पहले पार्ट वाइज ही ये वीडियो देखे तभी आपको पता चलेगा। और यहाँ पर दूसरी प्लेलिस्ट है यहाँ पर विंडोज़ की, तो विंडोज़ 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स है, तो ये भी प्लेलिस्ट है। तो सब्सक्राइब पर क्लिक करने से और बेल आइकन पर क्लिक करने से आपको ज़्यादातर नोटिफिकेशन मिलेगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।